أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. محترم حاضرين وناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بات چل رہی تھی کہ بچے کیوں بگڑتے ہیں، اس کے کیا اسباب ہیں اور ان کا کیا حل ہے. اس سلسلے میں چند باتیں پچھلے دروس میں جو ہے میں نے بتائی تھیں، انہی اہم اسباب میں سے ایک سبب جو ہے بچوں کی صحیح تربیت نہ کرنا، اور صحیح جو نگرانی اور ذمہ داری جو دی گئی ہیں بچوں کے سلسلے میں، قلت نگرانی اور احساس ذمہ داری کو بھول جانا، یہ بنیادی سبب ہیں جس کی وجہ سے جو ہے بچے اکثر بچوں کے جو اخلاق آج بگڑ رہے ہیں اور بے راہ روی کے جو ہے شکار بچے ہو رہے ہیں، وہ قلت نگرانی اور اسی طرح بچوں کے سلسلے میں جو ہے سنگین کوتاہی اور شدید غفلت کا یہ نتیجہ ہے. ماں باپ پر اگر غور کریں، سرپرستوں پر، کہ وہ دنیا کو کمانے کے سلسلے میں، مال و دولت کو جمع کرنے کے سلسلے میں، تجارت اور بہت سارے جو ہے ہیلے اور بہانے بناتے ہیں کہ ہم فلاں چیزوں مشغول ہیں، ہم فلاں ہیں، ہماری یہ ذمہ داری ہیں، اور ان ذمہ داریوں میں پڑھ کر جو ہے انسان یہ کہنے پر آمادہ ہو جاتا ہے کہ ہمیں وقت نہیں ملتا یا ہم نہیں کر سکتے. اس طرح کے بہت سارے لوگ جو ہیں سرپرست اور والدین سے ہمیں کہنے میں ملتا ہے. اسی طرح ماں گھر میں جو ہیں آج بہت سارے صرف گھر کی پاکی صفائی، گھر کو کیسے ڈیکوریشن کیا جائے، مہمان آتے ہیں، اپنی سہیلیاں ہیں اور دیگر جو بھی اپنی خواہشات ہوتی ہیں، اس میں اتنی مگن ہو چکی ہیں کہ اس کو جو ہے اپنی بچوں کی اولاد کی تربیت کے سلسلے میں کوئی فکر نہیں. خاص طور سے دیکھیں، کچھ خاص شادی کے مناسبات آتے ہیں، کسی بھی شادی ہو، رشتہ داروں میں ہو، خود گھر میں ہوں، اسی طرح جو عیدیں ہماری آتی ہیں رمضان کے مہینے میں اور دیگر، بہت سارا وقت ہوتا ہے لیکن ذمہ داری کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ میری کیا ذمہ داری ہے. اولاد کی تربیت کبھی ماں باپ، کبھی باپ جو ہے ماں پہ ڈال دیتا ہے، کبھی ماں جو ہے باپ پہ ڈال دیتی ہے کہ ان کی ذمہ داری. یہاں ہر ایک کو سوچنا ہے، غور کرنا ہے کہ مجھے اللہ کی طرف سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے کیا تعلیمات، کیا ہدایات ہمیں دی ہیں. بچوں کے سلسلے میں جیسا کہ میں نے پچھلے دروس میں تفصیل سے میں نے بتایا، بچے کی ایک دینی تربیت کیسے کی جائے، اس کی اخلاقی تربیت، اس کی جسمانی تربیت، معاشرتی تربیت اور بہت سارے جو ہیں تربیت کے جو مراحل ہیں، اس میں جو ہے باپ کی کیا ذمہ داری ہیں. چونکہ ماں زیادہ گھر پہ رہتی ہیں، بچوں کا تعلق زیادہ ماں سے ہوتا ہے، تو ماں پر زیادہ جو ہے ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں. ایک عربی شاعر نے کیا ہی خوب کہا، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ یتیم وہ نہیں جس کے ماں باپ جو ہے زندگی کے غم سے آزاد ہو گئے ہوں، جس کا انتقال ہو گیا ہو اور اس کو تنہا چھوڑ گئے ہوں، بلکہ یتیم وہ ہیں، کہتا ہے کہ یتیم وہ ہے جس کی ماں نے اسے چھوڑ دیا، تنہا چھوڑ دیا اور اس کا باپ جو ہے مشغول رہتا ہوں، اس کا باپ جو ہے مشغول رہتا ہوں. تو بھلا بتائیے، ایسے بچوں سے ہم کیا توقع کر سکتے ہیں مستقبل میں، ایسے بچوں سے کیا توقع کر سکتے ہیں جن کے ماں باپ جو ہے اپنی اولاد کو اس طرح بالکل بیکار چھوڑ دیے ہوں، ان کی تربیت کے سلسلے میں بالکل کوتاہی کرتے ہوں اور جو ذمہ داری دی گئی. بعض ایسے بھی ہیں، افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ ان کو اپنی ذمہ داری کا احساس تک نہیں، ذمہ داری کا احساس تک نہیں ہے. یقین جانیے، کبھی جا کے ان لوگوں سے پوچھیے جن کو اللہ تعالیٰ نے اولاد نہیں دی، اولاد کتنی عظیم نعمت ہیں، اولاد کا کتنا ان کو احساس ہے. اور بعض لوگ یہاں تک جو ہے سستی اور کاہلی کے شکار ہیں کہ خود بھی جو ہے اپنی اصلاح، اپنی ذمہ داری، اپنے نفس کے تعلق سے جو ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے عائد کی ہے انسان پر، اس سے بھی جو ہے غافل ہیں اور سستی اور کاہلی کے شکار ہیں. اور جو اولاد اللہ نے دی ہے ایک امانت ہے، ان کی اصلاح کرنا، ان کی نگہداشت، ان کی تعلیم و تربیت اور ان کے لیے ایک اچھے گھر کا انتظام اور گھر کے ماحول کی اصلاح بہت ضروری ہیں. اور بہت سارے اسباب میں آگے بھی ذکر کروں گا کہ جدید جو وسائل ہیں، جدید جو اسباب ہیں، اس کا غلط استعمال ہو رہا ہے. خود مربی حضرات اور
जिनको ज़िम्मेदारी दी गई है वो ख़ुद जो है गलतियाँ कर रहे हैं, अल्लाह की नाफरमानी, वाजिबात को तर्क करना, मुहर्रमात का इर्तिकाब, ये तमाम चीज़ें जो हैं बहुत ही गलत बात है। इस पर हर एक को गौर करना चाहिए। शुरू में जो हदीस मैंने पढ़ी है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रईयतिही, तुम्हें का हर एक ज़िम्मेदार है और उसके कल क़यामत के दिन उसकी ज़िम्मेदारी के बारे में ज़रूर पूछा जाएगा। उसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कहा कि इंसान अपने घर का निगरान और उसके बारे में उसको से सवाल किया जाएगा। और इसी तरह औरत जो है बीवी अपने खाविन के घर की ज़िम्मेदार है, निगरान है, और कल क़यामत के दिन जो है ज़रूर उससे पूछा जाएगा। बहुत सारे अहादीस हैं जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है सहाबा को इस बात का हुक्म दिया, जैसे कि मालिक बिन हुवैरिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की जो मशहूर रिवायत सही बुखारी में, दीगर कुतुब हदीस में, जब उन्होंने आकर मदीना मुनव्वरा जो है कुछ बातें दीन के अहकामात उन्होंने सीखे, कुछ दिन क़याम किया, तकरीबन 20 दिन या उससे ज़्यादा, 20 दिन का जो है ज़िक्र आता है। जब वो जा रहे थे उस वक्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम अपने घरों को वापस जाओ, अपने अहल खाना के साथ रहो और उन्हें जो है दीन की तालीम दो और उनसे जो है अहकाम दीन पर अमल कराओ। ये ताकीदी हुक्म जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया। इसी तरह और बहुत सारी रिवायतें हैं जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बच्चों के ताल्लुक से जो है बहुत सारी तालीमात और हिदायत दी हैं। पिछले दुरुस में जो है बहुत सारी ज़िम्मेदारियाँ क्या आयद होती हैं मैंने तफसील से जिक्र किया था। यहाँ सिर्फ इस बात का मैं जिक्र करूँगा, इस बात पर मैं ज़ोर दूँगा कि आज वालिदैन के लिए ज़रूरी है कि वो बच्चों के हालात का जायज़ा लें, बच्चों के हालात का जायज़ा लें, उनका किसके साथ बैठना उठना बैठना है, उनके साथी कौन हैं, उनके स्कूल का माहौल कैसा है, वो स्कूल जाते हैं या नहीं जाते हैं। बहुत सारे बच्चे जो हैं स्कूल जाने के बहाने का क्लबों में और पार्कों में और दीगर जगहों पर जो है रोडों पर घूमते फिरते हैं, और ये दोस्ती भी जो है उस पर भी ध्यान रखा जाए, ख्याल रखा जाए कि बुरों की सोहबत तो ऐसी नहीं कि हमारे बच्चों के साथ जो है बुरे लोगों का उठना बैठना है, या हमारे बच्चे खुद उनके पास जाते हैं या दूसरे उनके साथ उठते बैठते हैं, क्योंकि सोहबत का जो है बहुत बुरा असर होता है। अच्छी सोहबत का अच्छा असर और बुरी सोहबत का जो है बुरा असर होता है, जिसे मैंने पिछले दुरूस में भी इसकी तरफ इशारा किया है ख़ास तौर से। और लड़कियों के साथ, ख़ास तौर से लड़कियों के सिलसिले में जो है बहुत सारी गफलत और सुस्ती काहली हो रही है कि लड़कियां जो हैं दीन से बिल्कुल दूर होती जा रही हैं। नौज़ बिल्ला, आज चंद माह पहले जो लड़कियाँ मुर्तद हो गई, ये हिंदुस्तानी माहौल का असर है। बाहर भी जो है ऐसे स्कूल में कॉलेजों में हम अपने बच्चों को दाखिला दिलाए हैं जहाँ पर पढ़ाने वाले काफिर हैं, पढ़ाने वाले जो है ईसाई हैं, वो क्या हमें दीन की तालीम देंगे क्या? बस बल्कि हमारे दीन से रोकने के सिलसिले में बहुत सारे शकों को शुबहात में जो है बच्चों को मुबतला करेंगे। हाँ, अलबत्त असरी उलूम की हद तक आप तालीम दे रहे हैं, वहाँ भी आप निगरानी करें, कहीं ऐसा ना हो कि कोई उस्ताद कोई मुअल्लिमा जो है उनको गलत उनकी रहनुमाई कर रहे हैं, उनके साथ बैठने वाले। आगे मैं जिक्र करूँगा एक अहम सबब जो है मखलूत निज़ाम तालीम, ये भी बच्चों के बिगाड़ का एक अहम सबब है। तो इस तरह की बहुत सारी जो है बातें हैं, हम और आप जानते हैं कि हमें क्या ज़िम्मेदारी है। जैसा मैंने शुरू में कहा, हमारी ये ज़िम्मेदारी अल्लाह ने हर एक को जो है ज़िम्मेदारी दी है, हर एक देखे कि मेरे ऊपर क्या ज़िम्मेदारी है औलाद के सिलसिले में, उनकी तरबियत के सिलसिले में, और बच्चे क्यों बिगड़ रहे हैं। बार बार हम गौर करें और इस्लाह की जो है पूरी कोशिश हम और आपको करनी चाहिए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में मशहूर हैं कि वो जब हाजरा अलैहिस्सलाम अपनी बीवी और बच्चे को जो मक्का मुकर्रमा में वादी गैर जी ज़रा में आपने छोड़ा, तो बार बार जो है आप आया करते थे मिलने के लिए, मुलाकात के लिए, उनकी निगरानी देखभाली, हत्ता कि शादी के बाद भी इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो हैं इस्माइल अलैहिस्सलाम के बारे में आपने कई सवालात किए। और मशहूर हैं कि पहली बीवी जो उनकी थी, जब उससे घर के हालात पूछे तो उसने जो नाशुक्री की थी और आपने कहा था कि उसको तलाक दे दो, दूसरी शादी हुई और दूसरी मरतबा जब आप आए, ये तमाम बातें किस बात पर दलील हैं? इसी बात पर दलील है कि वालिदैन को अल्लाह ताला ने ज़िम्मेदारी दी। हाजरा अलैहिस्सलाम ने किस तरह इस्माइल अलैहिस्सलाम की तरबियत की, सिखाए, किसने इस्माइल को आदाब फ़र्जंदी। और इसी तरह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बच्चों के ताल्लुक से जो है जो रहनुमाई फरमाई है, जो हिदायत दी हैं, हमारे लिए काफ़ी हैं, उसको पढ़ें। वालिदैन बार बार उसका तकरार होना चाहिए, ज़िम्मेदारी का एहसास। आज फितनों का दौर है वल्लाह। आज दुश्मन जो है हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं, हर मुमकिन असबाब वसाइल का इस्तेमाल करके जो है ख़ास तौर से बच्चों को जो है टारगेट किया जा रहा है। आगे मैं जिक्र करूंगा और बहुत सारी चीज़ें हैं, जदीद वसाइल का गलत इस्तेमाल कैसे होकर किस तरह जो है शकूक व शुबहात हमारे औलाद और इसी तरह नौजवानों के जहन में डाले जा रहे हैं, दीन से उनको दूर किया जा रहा है, इस्लामी तालीमात से दूर किया जा रहा है, इस्लामी शियार से दूर किया जा रहा है।
तो ज़रूरत इस बात की हम और आपकी कि जो ज़िम्मेदारी और जो निगरानी की जो मसूलियत हम पर हैं उसको सही मानों में समझें और अमल करें और बच्चों की जो है हर मुमकिन तरीके से इस्लाह करने की कोशिश करें। दुआ है रब्बुल आलमीन से कि अल्लाह ताला हम तमाम को सही मानों में इसकी तौफीक अता फरमाएँ, अमल की सआदत नसीब फरमाएँ, बच्चों के बिगाड़ के जो असबाब समझते हुए इस्लाह के काम करने की सआदत नसीब फरमाएँ। आमीन सुम्मा आमीन। अमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।